बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं सलूट पेश करता हूँ उन बहादुर शहीद नौजवानों को जिन्होंने अपनी जानों का नजराना देकर 1965 को मुल्क पाकिस्तान का दफा किया और दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दिया। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में पाकिस्तान के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम और चीन की तरफ से दिए गए दिफाई निज़ाम LY-80 के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, एक बात मैं आपको बताता चलूं कि इस वीडियो का मकसद दुश्मनाने पाकिस्तान पर यह बात वाज़िया करना है कि पाकिस्तान एयर फोर्स ने अपने मुल्क का दिफा पूरी ईमानदारी और शहादत के जज्बे के साथ किया है और करती रहेगी, और इससे एक मिनट के लिए भी गाफिल नहीं है और दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हर दम तैयार है। इसलिए पाकिस्तान के दुश्मन मुमालिक पाकिस्तान पर हमला करने और जंग लड़ने से पहले एक बार ज़रूर सोच लें, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी के पास अपने दिफा के लिए बेहतरीन जंगी तैयारे, नाकाबिले शिकस्त जंगी बैटल टैंक, न्यूक्लियर मिसाइल सिस्टम, आबदोज़ें, दुनिया का बेहतरीन एटम बम मौजूद है। इसके अलावा पाकिस्तान के पास जज्बा शहादत रखने वाली बेहतरीन और तरबियत याफ्ता फ़ौज भी मौजूद है जो दूसरे मुल्क और कौमों के पास नहीं है। पाकिस्तान आर्मी किसी भी मुल्क को मुंह तोड़ जवाब देने की पूरी सलाहियत रखती है। इसकी मिसाल हमें 1965 की जंग से मिलती है, जिसमें पाकिस्तान आर्मी के जवानों ने अपने जिस्म पर बम बांधकर दुश्मनों के टैंकों को तबाह बर्बाद कर दिया था। और इसके अलावा 27 फरवरी को भारत के 2 जंगी तैयारे मार गिराए। लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम कि पाकिस्तान के पास कौन सा फ़िज़ाई दिफाई सिस्टम है। दोस्तों, जो लोग नहीं जानते पाकिस्तान कौन सा दिफाई सिस्टम इस्तेमाल कर रहा है, वो लोग ये वीडियो देखने के बाद जान जाएंगे कि पाकिस्तान के पास कौन सा फ़िज़ाई दिफाई सिस्टम मौजूद है जो किसी भी मुल्क की तरफ से दागे जाने वाले मिसाइलों और जंगी तैयारों को हवा में ही तबाह कर सकता है। दोस्तों, ये दिफाई सिस्टम मुस्तकबल के सुपर पावर और पाकिस्तान के दोस्त मुल्क चीन ने पाकिस्तान को दिया है। ये दिफाई सिस्टम चीनी साख्ता LY-80 फ़िज़ाई दिफाई सिस्टम है। इसको पूरी दुनिया में बेहतरीन दिफाई सिस्टम माना जाता है। दोस्तों, मुल्क चीन ने LY-80 दिफाई सिस्टम पाकिस्तान को इस वक्त दिया जब पाकिस्तान को अपने दिफा को नाकाबिले तस्गीर बनाने के लिए फ़िज़ाई दिफाई सिस्टम की ज़रूरत थी, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह भारत की 15 अक्टूबर 2016 को रूस की जानब से बनाए वाले दिफाई सिस्टम S-400 लेने की डील की थी। लेकिन इस माहदे पर 2 मुमालिक की तरफ से 15 अक्टूबर 2018 को दस्तखत हुए। S-400 दिफाई सिस्टम का मादा करने के बाद भारतीय ये समझने लगे कि अब भारत का दिफा नाकाबिले तस्गीर हो चुका है। अब हम पाकिस्तान पर एटमी हमले करके पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर सकते हैं। भारत की इस सोच पर पाकिस्तान आर्मी ने पानी फेर दिया जब पाकिस्तान ने भारत को ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए अबाबिल मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया। पाकिस्तान आर्मी की इस कामयाबी ने भारत की तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया और चीन ने जलती आग पर तेल छिड़कते हुए पाकिस्तान को LY-80 फ़िज़ाई दिफाई सिस्टम दिया। इससे पाकिस्तान का दिफा मजबूत ही नहीं बल्कि नाकाबिले तस्गीर हो गया। दोस्तों, अब मैं आपको LY-80 दिफाई सिस्टम के बारे में बताता हूं कि ये क्या है और ये पाकिस्तान के लिए कैसे मुफीद है और पाकिस्तान कैसे नाकाबिले तस्गीर बना। ज़राए के मुताबिक चीन ने पाकिस्तान को मुआहदे के मुताबिक LY-80 फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम की कुल 9 बैटरियाँ फराहम कर दी हैं और एक बैटरी जो है वो 6 मिसाइल लॉन्च कर सकती है। सादा अल्फाज में इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान एक ही वक्त में भारत की तरफ से दागे जाने वाले 54 मिसाइलों को हवा में ही मार गिराएगा। 54 जंगी तैयारे जो एक ही वक्त में पाकिस्तान की हदूद पार कर रहे हों, उनको हवा में ही मार गिरा सकता है। ये सिस्टम 25% दुरुस्तगी के साथ निशाना बना सकता है, जबकि भारत ने जो दिफाई सिस्टम रूस से ख़रीदा है वो 80% तक अपने टारगेट को निशाना बना सकता है। पाकिस्तान का चीनी साख्ता LY-80 दिफाई सिस्टम में
شارٹ رینج اور میڈیم رینج والے اور زمین سے ہوا میں مار کرنے والے میزائل، دشمن کی طرف سے کسی بھی خطرے کی نشاندہی کرنے والے ریڈار اور مختلف قسم کے ڈرون شامل ہیں۔ دراصل یہ میڈیم اور شارٹ رینج کا حامل زمین سے ہوا میں مار کرنے والا دفاعی سسٹم ہے۔ یہ فضائی دفاعی سسٹم آواز سے بھی تیزی کے ساتھ کام کرتا ہے۔ یہ اپنے ساتھ 70 کلو وار ہیڈ بھی لے جا سکتا ہے۔ اس فضائی دفاعی سسٹم میں استعمال ہونے والے میزائلوں کی لمبائی 5.2 میٹر، چوڑائی 0.340 میٹر ہے۔ اس کو چائنا نے اپنی آرمی میں 2011 میں شامل کیا تھا۔ اس دفاعی سسٹم کو چائنا کی مشہور کمپنی ایرو اسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے بنایا ہے۔ اس LY-80 سسٹم کو کسی بھی موسم میں چلایا جا سکتا ہے۔ اس سے دشمن کی ہر چال کو ناکام بنایا جا سکتا ہے۔ یہ دفاعی سسٹم ہوا میں اڑتے ہوئے میزائلوں اور جنگی جہازوں کو اپنے ٹارگٹ پر پہنچنے سے 40 کلومیٹر دور ہی ہوا میں مار گراتا ہے۔ دوستو، پاکستان اس دفاعی سسٹم کا تجربہ بھی کر چکا ہے اور بھارت نے ابھی تک روس سے ڈیل کی ہے، لیکن S-400 ابھی تک انڈیا کو مل نہیں سکا، اور ہو سکتا ہے کہ امریکہ بھارت کو یہ دفاعی سسٹم خریدنے ہی نہ دے، کیونکہ امریکہ کافی بار کہہ چکا ہے کہ اگر بھارت نے روس سے سسٹم خریدا تو اس پر پابندیاں لگائی جائیں گی۔ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ بھارت S-400 لے سکتا ہے یا نہیں۔ دوستو، کشمیر کی وجہ سے پاکستان اور بھارت میں بڑھتی کشیدگی کے پیش نظر پاکستان نے اپنا دفاعی سسٹم اور ریڈار سرحدوں پر نصب کر دیے ہیں تاکہ کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جا سکے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر چینل پر پہلی بار آئے ہو تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیں اور ساتھ ہی بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو